तो देखो बादल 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 में, अरे बादल का टक्कर जा रहा है। अब सही हो गया देखो। मजा भी आया यार वीडियो, का सीन लग रहा नहीं। फिर हाथ अच्छा हो रहा है देखो। इसी में देख रहा हूँ मैं, तो नीचे दिख ही नहीं रहा। रोड देखो ना। अरे ऐसे थोड़ी दिखेगा। रोड नहीं लग रहा, दिखा धुआं धुआं ही इधर। पूरा बादल है। बादल लगा है। Two doors is Balani, please. Thank you. लंडी बादल। नहीं लैंडिंग हो रही है। लैंडिंग हो रही है। ये फाल का देखो ना, ऐसा होगा हवा खींचने से बात होगी। ये नीचे उतार रहा है। इलेक्ट्रॉनिक है। और अंदर देखो ना क्या क्या चीजें हैं यार। इलेक्ट्रॉनिक है। देखो वो कुछ घूम रहा है, रॉड दिख रहा है। हाँ देखो ये सब भी उधर हो रहे हैं देखो। वो आया, वो सवार वो निकल गया। सारी प्रोसेस क्या हो रही है ना, मजा आएगा। सारी प्रोसेस तेज हो रही है। बारिश हो रही है? नहीं बारिश। सभी पत्तियों में शराब हो रही है ना, सारा ले जाना ले जाना। बस नहीं चलता है। जैसे घुमाएगा पर वो देख लो, सब लोग वापस से छोड़ देंगे। देखो पानी, समुद्र देखो, समुद्र ये समुद्र की नदी है, पानी जो आ गए हैं उसके। हाँ समुद्र का कोई वो थोड़ी है, दिखता ही नहीं इस पार उस पार है क्या। मुंबई गया हूँ ना, दिखता है जगह काला पीला दिखता है था। ये तो छोटी मोटी नदी है, ये जो उसमें तो निकली हुई है। देखो नाव, ये कोई तीर्थ स्थान है क्या? नहीं होगा यार तीर्थ स्थान, जब इतना बड़ा नदी के अंदर वो लगा हुआ है। यहाँ पर एक ही तीर्थ स्थान, चर्च वगैरह ज्यादा है बस। ऐसे करना थोड़ा सा घंटा सा नीचे जाना है। देखो ये वाले घूम रहे हैं। देखो नारियल पानी की झाड़ी जा रही है। ये रोड जा रही है।
अरे ये इसकी कर्तव्य दिखेगी ना, इसलिए मैं सोच रहा था। हाँ नहीं ये दिख रहा है ना। इसलिए तो मैं कर रहा हूँ। चलो यहाँ की लाल मिट्टी। देखो नारियल के झाड़। थोड़ा सा नीचा करो बिकॉज भाई दिख नहीं रहा है कि कितना। अरे नहीं नीचे उतरते टाइम ये भी रिकॉर्ड हो गया। नहीं यार अपन अच्छा करके देख रहे हैं लोगों को, ये ऊपर भी दिखाएंगे हाँ तो ज्यादा ऊपर नहीं है। कंपनी है, इधर इंडस्ट्री एरिया है। ये भाई नगर है। हाँ भाई नगर है ना। हाँ ये देखो गाड़ी में रोड गया हुआ है। अपन ने होटल कहाँ बुक करा है वो भी देखना पड़ेगा। वेगेटर बोलना। तो यही विकास नहीं है। झटका लगेगा बहुत तेज। हाँ? एकदम यहाँ गए ना एकदम लग गया। सब इन्हीं के कलाकार हैं। कितने सारे सिस्टम ये खोल दे। अभी थोड़ी खुला है। हो गया। अभी आप अपने निर्धारित स्थान पर पहुंच गए हैं। आपसे निवेदन है कि सीटबेल्ट का संकेत बंद होने तक आप अपनी कुर्सी की पेची बांधे रखिए और सामान कक्ष ना खोलें। कृपया अपने सामान की पहचान कर लें ताकि भैया मेरा भी लगा दो। सामान न बदल जाए और सीट पॉकेट ध्यानपूर्वक जांच लें ताकि आपका कोई निजी सामान विमान में न रह जाए। इंडिगो से यात्रा करने के लिए धन्यवाद। आपसे फिर मिलने की आशा करते हुए हम विदा लेते हैं। Your seat pocket check, don't leave any personal belongings behind. For the convenience of all our passengers, we request you to double check your baggage before leaving. This will prevent the bags getting exchanged with the bags of fellow passengers. On behalf of Indigo entire crew, thank you for choosing to fly with us. ये ना समुद्री इलाके में है ना, इसलिए जरूरी है सब चीजें रहना। इतने हैं यार लेकिन है ना? लड़ाई नहीं करना चाहिए बोला। कितने समझाया बाबा आपने? क्यों था भैया? जूम कर दोगे? हाँ चलो दिखेगा वो थोड़ा थोड़ा। तो हिलता है बस पे जैसा यार। तेरे को भी देखना चाहते हैं। एयरपोर्ट देखो ना, अभी तो जंगल में रहे।
अंदर मुड़े जाते ना वो छोटा है यार। यार यहाँ से ज्यादा इंडिको जाती है क्या? देखो मतलब खरीदी है ना। अरे ये फिर जाएगी फिर लेके आएगी मानो हाँ। इनका काम ही यही है दिन में 2 राउंड मारना की ड्यूटी है बंद कर लो, बेकार कर। हाँ मोबाइल बंद कर। कौन बोला मोबाइल बंद कर लो। इधर रख लेंगे क्या डिलीट करेंगे और क्या करेंगे ज्यादा रुको ना थोड़ा सा ठीक है ठीक है ये। स्टॉप बस इधर इधर है देख।